चलिए आज हम देखते हैं कि हमारे इंडिया में वह कौन से 3 ट्रैक्टर हैं जिनकी बिल्ड क्वालिटी सबसे खतरनाक है। लास्ट वाला ट्रैक्टर में आप कितना भी ओवरलोड डालो वह कभी भी बिच से नहीं टूटेगी, उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। तीसरे नंबर पर आता है जॉन डियर का। 50-50 जॉन डियर के सारे ट्रैक्टर की बिल्ड क्वालिटी जबरदस्त होती है। जॉन डियर 50-50D से आप ट्रैक्टर स्टंट भी कर सकते हो और ऑफ रोडिंग भी कर सकते हो। दूसरे नंबर पर आता है महिंद्रा का अर्जुन 605। ये ट्रैक्टर इतना मजबूत है, इसमें आप कितना भी ओवरलोड करके चलाओ ये ट्रैक्टर कभी भी बीच से नहीं टूटेगा। ये बात हमारे किसान भाई बहुत अच्छे से जानते हैं। नंबर 1 को जानने से पहले आप भी निशु देशवाल को पसंद करते हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। नंबर 1 पर आता है दुनिया का सबसे मजबूत ट्रैक्टर। ये कौन सा ट्रैक्टर है आप